अरे भगवान, ये पागल लड़का अपने फोन के पीछे गाजर को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का गाजर तो भाई को कितना मिट्टी अच्छा डाल बना रहा दिया है। इसने मतलब तो। गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल ये लड़की भी अपने लड़की फोन के क्या कर पीछे रही है? पाउडर के डब्बे को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की पाउडर को कितनी चमचे अच्छी से उठा बनाई है रही है। ये। मतलब अमेजिंग यार। और अब बहुत दोस्तों, ये अच्छा पागल लड़का भी अपने देखा था। फोन के पीछे बड़े झींगे को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगता है जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पर उससे पहले ये वीडियो खूबसूरत खूबसूरत लड़कियों का होता था, तो आप लोग तो भर भर के लाइक कमेंट करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो कर दो को भाई एक लाइक, लाइक एक कर दो, सब्सक्राइब एक करता है और सब्सक्राइब कर दो, साथ ही दस कमेंट कर में दो आई एक लव बार। यू मॉम डैड लिखता है। और जो लोग कर अपने दो। माँ से ज्यादा लड़कियों को पसंद करते हैं वह कृपया क्यों इस ना वीडियो करें। से दूरी रहे। और अंत में ये पागल लड़का कुछ ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का वो झींगे कितना को अच्छा बना स्प्राइट दिया पिला रहा इसने। है। मतलब